Hello everyone, welcome back to my channel. Thank you so much for watching my videos. आज की वीडियो में शेयर करने वाली हूँ किचन क्लीनिंग पार्ट 2, जिसमें मैं फ्रिज की भी क्लीनिंग करूँगी। तो प्लीज़ मेरे साथ बने रहिएगा, वीडियो को एंड तक देखिएगा और प्लीज़ मेरी वीडियो अच्छी लगे तो उसे लाइक करिएगा और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। ये ड्रॉर मेरा फूड कंटेनर ड्रॉर है। मैं इसमें कंटेनर्स रखती हूँ जो मैं फूड स्टोरिंग में यूज़ करती हूँ। तो मैं इसको क्लीन कर लूँगी। ज़्यादा क्लीन करने की ज़रूरत इसको नहीं थी, मैं मोस्टली करती रहती हूँ साथ साथ में, बट ये बहुत अनटाइडी सा हो गया था, तो इसलिए मैं इसको अच्छे से ऑर्गेनाइज़ कर लूँगी। अब मैं कर लूँगी अपना फ्रिज क्लीन। ये फ्रिज मेरा थोड़ा छोटा है तो इसमें स्पेस कम रहती है, तो बहुत सामान ऐसे एक स्टैक होता रहता है। तो मैं ट्राई बहुत करती हूँ अच्छे से रखने का, बट स्टिल मैसी हो जाता है। तो इसको मुझे मोस्टली एवरी 2-3 डेज़ में करना पड़ता है सेट, बट अभी मैं इसको क्लीन करूँगी अच्छे से। फ्रिज इनसाइड से क्लीन हो गया है, तो अब मैं इसको आउटसाइड से वाइप आउट कर लूँगी। ज़्यादा करने को नहीं है क्योंकि एवरीडे ही यहाँ पे कपड़ा लगता रहता है, तो मैं जस्ट ऐसे ही वाइप आउट करूँगी। और ये मेरा बड़ा फ्रिज है जो कि इनसाइड फिट नहीं आया था, इसलिए हमें ये गैराज में रखना पड़ा। तो मैं इसे भी क्लीन कर लूँगी क्योंकि ये गैराज में है, इसमें स्टफ़ भी ज़्यादा है, बट स्टिल ये गैराज में, तो ये इतना फ्रीक्वेंटली क्लीन नहीं कर पाती हूँ मैं इसको। तो आज मैं इसको अच्छे से इनसाइड से और आउटसाइड से क्लीन कर लूँगी। आउटसाइड से वाइप आउट करके फिर मैं इसमें जो भी स्टफ़ है उसको अच्छे से ऑर्गेनाइज़ कर दूँगी।
अगर आपको मेरे वीडियो देखने अच्छे लगते हैं तो प्लीज़ लाइक करना ना भूलिएगा और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आप लोग कहाँ से बिलोंग करते हैं और आपको किस तरह के वीडियोस देखना पसंद है। तो मैं ट्राई करूँगी कि आपको उस टाइप का कंटेंट प्रोवाइड कर सकूँ। किचन की क्लीनिंग मैं कर रही हूँ बट लाइक धीरे-धीरे कर रही हूँ। ऐसा नहीं है कि मैं अपने ऊपर बहुत ज़्यादा बर्डन डाल रही हूँ। तो मैं स्टेप बाय स्टेप चल रही हूँ लाइक थोड़ा-थोड़ा करके 2-3 ड्रॉर्स और 2-3 कवर्स लेके। तो इससे कि मेरे पे बर्डन भी कम पड़ेगा और अच्छे से क्लीनिंग भी हो जाएगी क्योंकि ऐसा नहीं कि आप अगर किचन क्लीन कर रहे हो तो आपके पास भाई किचन क्लीन करने का ही काम है और भी बहुत सारे काम होते हैं। क्लीनिंग लाइक क्लीनिंग तो कर ही रहे हैं बट बाकी जगह की क्लीनिंग भी होती है और फिर कुकिंग भी होती है और फिर बच्चों को भी टाइम देना होता है। उनको स्कूल से भी मुझे उन्हें ड्रॉप भी करना होता है, पिक भी करना होता है। फिर बाकी उनको आफ्टर स्कूल जो उनकी एक्टिविटीज़ होती हैं उनमें भी लेके जाना पड़ता है। तो इसलिए मैं स्टेप बाय स्टेप लाइक स्मॉल अमाउंट में लेके चल रही हूँ। फ्रिज क्लीन करने के साथ साथ मैं ये सॉसेस वगैरह और जो भी बॉटल्स रखी हुई हैं इनको भी वाइप आउट कर लूँगी और साथ ही साथ मैं देख लूँगी कि कोई स्टफ़ एक्सपायरी तो नहीं है। वैसे मैं एक्सपायरी होने नहीं देती हूँ, जो भी पहले ही ख़त्म कर लेती हूँ टाइम पे। और वेजिटेबल्स भी मेरी ख़राब होती लाइक कम ही ख़राब होती हैं क्योंकि मैं पहले वही यूज़ करती हूँ जो मैं लाइक ख़राब होने वाली होती हैं या फिर पहले लाई होती हूँ। फ्रेश मैं बाद में यूज़ करती हूँ, जो पुरानी होती हूँ पहले यूज़ करती हूँ। बट स्टिल फिर भी कुछ स्टफ़ ऐसा होता है जो एक्सपायरी हो गया होता है या फिर वेजिटेबल्स या फ्रूट्स भी कुछ ऐसे होते हैं जो ख़राब हो ही जाते हैं। तो उनको जब आप फ्रिज क्लीन कर रहे हो या टाइडी कर रहे हो, चीज़ें ऑर्गेनाइज़ कर रहे हो फ्रिज को, तो उनको डिस्कार्ड कर देना चाहिए। So this is my fridge final look. It's neat and tidy now. Thank you very much for watching my videos.